धन्यवाद संतोष जी, धन्यवाद सुधीर जी, आदरणीय बलराम जी, जैन साहब, हमारे अन्य सहपाठीगण और अध्यापकगण सारे यहाँ पर मौजूद हैं, छात्रगण आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बहुत ही अच्छे आयोजन में आप लोग सम्मिलित हुए हैं। ये पुस्तक जैसा कि आप लोग देखेंगे कि बहुत ही आकर्षक कवर में है और ईश्वर और विद्वान और दार्शनिक राजनेता सब लोग यहाँ पर हैं, तो मुझे लग रहा है कि ये डिफरेंट एक जो पुस्तक है इसमें कई तरह के लेख हैं। आप सभी देखें इसको, बहुत ही अच्छा एक संकलन किया इन्होंने, हम लोगों ने कई सारे कार्य किए। ये पुस्तक 2019 में आई है मेरे ख्याल से, 20 में आई है मोतीलाल जी के द्वारा, और कई सारे लेख इसमें आपको मिलेंगे, बड़े ही रोचक लेख मिलेंगे और कई सारे खंडों में इनको बांट रखा है। और जैसे ही हम कहते हैं कि NRI व्यू ऑन दी इन द ट्रेडिशन ऑफ रामकृष्ण एंड गांधी, ये बड़ा एक महत्वपूर्ण हो जाता है। कल भी एक मैं गोष्ठी में था जो फिजी में जो हमारे लोग हैं उनके बारे में, जो गिरमिटिया संप्रदाय जो यहाँ से गई थी, और तो लोगों ने बड़ा संघर्ष किया है और संघर्ष किया उसके बाद एक अपना एक इन्होंने एक एक मुकाम अपने लिए प्राप्त किया, बनाया, और भारत से उनकी घनिष्ठता बनी रही क्योंकि उनकी ज़मीन यहाँ पर है, तो ये आते रहते हैं। जो मोरिंग्स की बात कर रहे हैं, सो ही इज़ बीन विजिटिंग इंडिया वेरी फ्रिक्वेंटली एंड वी रिमेंबर हैविंग हिम एज आवर विजिटिंग प्रोफेसर इन आवर स्कूल इन JNU, and very very productive students just love him, you know, his courses are so important, not even here but also in America. He's very popular, his courses. I think you gave a course on Kriya Yoga there also, right, in America, and morning students come there, you know, winter, you know, shivering winter in America, you can imagine students come for doing Kriya Yoga there. And his lab, the botulinum lab, I have been inside the lab, I've seen the lab, and so much of security. So he's a very successful entrepreneur, professor, and his take on the, you know, the tradition of Ram Krishna Gandhi is very very important. You should whenever you get a chance go through the book. The English is very easy to understand. I would call it Indian English from an NRI perspective. It's not a complicated English. Very simple English. You can enjoy learning. You'll have a lot of Indian words like Janayu etc. coming in. And so his take is his perspective, not from outside. So, for example, if an American gave a perspective on the Indian things, so Indian cultures and languages, etc., that would have been a different perspective. But Ramji is an insider. An insider, when he and people go to America, they become more traditional and also critical. When they look back to India, they become sometimes critical in a simpler way, I would say. And then they also become very traditional. So his take will be, you'll be able to relate to what he's saying, and many interesting topics. For example, though he's a professor of chemistry, biochemistry, he's written only one article related to chemistry here, right? And that is related to chemistry of the brain understanding, right? So of the three broad sections, you know, that he has divided his articles into, 33 articles, the one that interested me more perhaps was the chemistry of understanding. He tries to put his knowledge of chemistry into what goes into understanding. And I remember he's also done a research on computing consciousness, you know, a research article on how to compute consciousness. You know, someone was having a discussion with an AI group and they said, no, AI has a limitation. It can stop somewhere. I mean, it can go from here to here. It can't go beyond that. I said, look, here, there's someone who has computed consciousness. So there's no limit to research. I mean, research can go anywhere. So he has brought in his understanding and his knowledge of chemistry into how we understand things. And then, you know, language... As a pride of brain, there is another very good article that I was particularly very keen on reading. So he talks about, you know, how language could be used for various things. And he then, you know, takes a Western perspective and Indian perspective.
that and elaborates on his take on the language and linguistics. And he gives a lot of credit to Panini and the science of linguistics that Panini brought into. And in my interactions with him, of course, we've been talking about Panini. So through some of these courses and interactions with the Western world, we try to remove some of the misconceptions about India, gross misconceptions about India. And the Vedanta Congress that we initiated and we are continuing with it has a bigger role to play to promote Indian culture in the Western mind. And our methodology, not their methodology and our data. We're going to reverse the gauge. We want to have our methodology and our data, if possible, their data also. And that's what we have been doing. And the series of volumes have been brought out on Vedanta and science and technology and related areas. Another very interesting, article which catches everybody's attention is the reservation system that he talks on. And he brings in the controversial reservation system. He gives a very unique idea, unique solution to it. He says, why not make it 100%? And let everybody have the freedom to choose the caste they want to go in. But he says in ancient India, people had Varna system but flexible. You can go up and down. So people will have flexibility to go up and down, whatever they want, and let's make it 100%. That's his own, I would say, radical solution. This comes from JNU. So JNU guys are actually known for Krantikari ideas. So he comes up with revolutionary ideas. In one of his talks, I remember he quoted, Sanskrit had a $38 trillion business. That's what you said? $87 trillion business that Sanskrit can have. And in one of my talks in Sanskrit Bharati, I kind of quoted him again. I said, Sanskrit has a lot of potential for business. If you want to make sure Sanskrit survives and gallops like a horse and progresses, we have to bring in business to Sanskrit. And therefore, we need to explore all these ideas, how to make Sanskrit, a profitable business to people who learn Sanskrit. We don't learn Sanskrit just for the fun of learning. So this interesting idea that he comes up with, a lot of such things that he has brought in his book. And we can only actually learn it by going through it. So he has his own flavor in writing. And if you read the introduction of the book, he talks about his struggles right from his school when someone abused his mother, and he and his brother went out and beat this guy badly, and then this teacher calls him and punishes him, etc. So all these things are very important. He struggled in his school, he struggled in his college, he struggled in JNU. JNU, he was the only Hindi medium student to give interview for the admissions, right? So in PhD and MPhil in JNU, you don't take Hindi medium students. Perhaps now we started taking Hindi medium students. Not in the life sciences, perhaps. So he was the first guy to get into JNU with Hindi medium. And it's a big thing. JNU, we have had wars with Hindi medium people. So he doesn't stop at Hindi. He continues to struggle now with Avadhi. And we remember having had several meetings because I'm a Maithili speaker and he's Avadhi speaker. So we have this relationship, right? Sita was a Maithili girl. And she went on to marry Ram. And I say she civilized Ram. I'm sorry. As most wives civilize us, we are brutal people, so wives civilize us. So we have this relationship, Maithili became the national language, and so we thought Avadhi should also become national language. Yesterday, in one of my talks, I referred to some samples of Fijian Hindi as a little bit more modernized Avadhi, but stopping before Hindi, something between Avadhi and Hindi. While the Trinidad Tobago language was chased Avadhi. So Avadhi is an international language, and people think that Fijian Hindi is Hindi and Mauritian Hindi is Hindi, but actually it's Avadhi, mostly Avadhi. And I got a call from someone, he said, you said the right thing, it is actually Avadhi language, So our battle doesn't stop at Hindi, but more than the Hindi, we have to have, these languages, large number of languages, and their words have to be in. So we are actually working on a Hindi Shabd Sindhu dictionary, the first international dictionary of a Hindi online dictionary, and recently there were ideas that we should have all the bolis of Hindi into the dictionary. So we took words from Bhojpuri, Avadhi, Maghi, etc., also Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam, all these languages into Hindi.
So Hindi's, you know, word, you know, Rashi, Shabda Rashi actually kind of grows. So he actually fights for Indian languages, Indian cultures, bottom up. I remember going to his school and giving a lecture, a training program for computers in Hindi language. And I still quoted everywhere that people got to know that someone has come to teach computers in Hindi. And a lot of, you know, villagers actually and mahilas came in ghungat, you know, ki hum Hindi mein computer padhne aa rahe hain. So there's a lot of demand, you know, and then he, if you read his articles, you'll feel that someone next door is talking to you. And that is the feeling that I get when I read his book here. He might be a big professor in America and the number one botulinum expert, and FBI is always after him. Wherever he goes, FBI tries to sniff him out, wherever he's going, what he's doing. He might be, collaborating with the enemies of America in creating bioweapons. So there's certainly a danger associated with his movements and his things that he does. And FBI always is actually, and the reason his lab was closed because there was a terrorist. There was a terrorist, you know, in UMass Dartmouth. And they thought that a terrorist in UMass Dartmouth, and there is a bio lab in Dartmouth, so that might be very dangerous. And they closed his lab. Because they thought the terrorist, if they get hold of these things that he has in his lab, it can be bioweapon being made in the heart of America on the East Coast. So the things are, you know, if you read his book, it gives a good feeling. Or aapko aisa lagega ki aap kisi se baatein, kahaniyan sun rahe hain aur narrative sun rahe hain. Or in rapt attention, you just listen to what he says. In his book, or when you talk to him, I told him sometime that you should, whatever you say about your, you know, upbringing, growing up, you should document it somewhere. And this book is actually, I would say, one instance in his documentation of himself, a kind of autobiographical also. So a lot of good things that he has done in his book, and I would recommend everybody to actually get closer to what he says in his book and try to see if the stories are similar. तभी हम ये आशा करते हैं कि ये पुस्तक काफ़ी अच्छा रिसीव होगी, रीडरशिप इसकी अच्छी बढ़ेगी और आप सब इसको पढ़ पाएंगे और इसे रिलेट कर पाएंगे. बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुभकामनाएं पुस्तक के लिए आप सब. थैंक यू प्रोफेसर झा. थैंक यू प्रोफेसर सुधीर कुमार जी. आई एम रियली रियली ग्रेटफुल एंड आई एम ग्रेटफुल टू बी ए प्रोडक्ट ऑफ JNU एंड आई एम एक्सट्रीमली प्राउड दैट वी हैव संस्कृत एंड इंडिक स्टडीज. This Center for Indic Studies anywhere officially was first started at the University of Massachusetts, Dartmouth. And I'm so glad that Girish ji came there as a visiting professor, and we had so much benefit of his presence. And he being critical in some of my thoughts, especially because he's also computer-ed and he has been to United States. But I have learned so much by being associated with the School of Sanskrit and Indic studies. Actually, that time when I calculated, it was $87 trillion was world's GDP. And it all started with Sanskrit. All you have to do is tell them. One of the chapters that I have written in here about the language, and I think he alluded to that they have done research, and we don't know that. Even though we should know that, we don't know that. They have done research. They went as a child, whatever language you learn, it has a value not only about that language, but how you perceive this world, how your psychology works. And they have found that Sanskrit is the, even reading it, Devanagari, reading it, it activates all areas of your brain. If you read English, left brain more active. If you read Chinese or Japanese, front and the back more active. But if you read Devanagari based on the scanning of the brain, you find that it activates all around. I mean, whosoever discovered this, thought about it. I have, you know, obviously in JNU I was very much against all Tamilians and these people who didn't like Hindi or who did not speak Hindi language. I couldn't understand them, and I was, you know, a proud Hindi guy. But slowly, I am realizing that there is so much connection. And actually, so much so that I have written more recently, and because of these foundations, I still continue to look into that. And being a student of science, I do not really have any particular
attachment. Even though I'm very proud of being Audhi person, but there was a time when I didn't like Audhi at all, because I thought this is language of people who don't know much. and I remember in 8th grade when I used to be in, you know, this may have something to do with Girishji. I was used to be in drama, in song, in Antakshari, in all kind of stuff. And I when I was asked to sing a Batohiya Geet, I didn't know what is Lok Geet. I thought Gaon Geet. I didn't know that Gaon ki cheeze hoti hain ya to padhe likhe log hi hoti. Those are the two things. I somehow felt that, you know, this Gaon ki bhasa jo hai bekar ki bhasa hai. I shouldn't be singing Batohiya Geet. Give me some filmy song, I will sing that one. But now, you know, this life is in circle, and I'm back to the circle where I think Audhi is, to sometimes the disagreement with my colleagues in Sanskrit, that Audhi is the original language. When it was, because Manu was the king in Ayodhya. Manu Satrupa were the king in Ayodhya. The Ikshvaku once started from there. We are very grateful to Mithila. I don't know all the wives civilized their husbands, but Sita certainly did. So when, Sita was a character, some places I have brought this up, but I have written a lot more after that. Sita was a character that the biggest feminist in my opinion. She was really a feminist, because people, Santoshji is smiling. She was a feminist in a sense, in a different sense. कहीं आई डोंट नो द संस्कृत में कोई बोलते हैं कि जो लड़की पैदा होती तो पिता के संरक्षण में रहती है, फिर पति के संरक्षण, फिर पुत्र के संरक्षण, ऐसा बोलते हैं ना. तो समटाइम्स वेबर, हाँ, मनुस्मृति से, ओके. बट मैनी मैनी गर्ल्स इंक्लूडिंग माई गर्ल्स, ये क्या बात है, मतलब पिता को मान लेते हैं लेकिन बाकी सब. तो but actually Sita was somebody who defied pita, who defied husband, who defied brother. You know, you will think that she didn't have brother, but she has a brother-in-law. Lakshman Rekha cross unhone kiya tha na, and she defied son. Wo abhi apne unke bete to unka kuch aisa nahi kiya, to Hanuman ji ugar bole the na wahan Lanka mein, chaliye hum aapko le chalte hain, and she said nahi hum nahi jaane wale. Defied it. She said I do not want to go unless this guy gets punished. Can you imagine that a woman has been abducted and then she says stay here, I'm going to stay here, I'm not going to follow what you're suggesting, because I want justice. She defied Lakshman Rekha. You know, everybody talks about Lakshman Rekha. She defied Lakshman Rekha because she was a kulbadhu. This is a very important thing. She was kulbadhu. Kulbadhu ka arth bhi, chama kijiye bolo sanskrit wale, main apni संस्कृत लगा लेता हूँ. कुलवधु का मतलब कुल को बांधने वाली, ऐसा लोग कहते हैं कि वेडिंग वर्ड इज कम फ्रॉम बधु, वेडिंग वर्ड कम्स फ्रॉम बधु. तो कुल बधु बहुत बड़ी उपाधि है. हम लोग आज सोचेंगे गई वहाँ से सास की सुनेगी, अब क्या क्या दुनिया भर का झंझट करना पड़ेगा, नहीं, इसे टाइटल. एंड सी टुक इट वेरी सीरियसली. सो जो रावण मांगने आए उनके, बिकॉज इक्ष्वाकु वंश की ये कहानी है कि वो कभी ना नहीं करते किसी को मांगने वाले को. सो सी कैन नॉट लेट दैट हैपन बिकॉज ही वॉज कुल वधु ऑफ दशरथ एंड सी हैड टू डू दैट. सो सी टुक ऑल द ट्रबल. एंड राम के साथ संवाद हुआ है सीता का, तो मिथिला वाले ग्रेट सीरीज, सी इज वैदेही, ऐसी वैसी थोड़ी नहीं थी वो. सी वॉज अ वैदेही विदेश, जिसके यहाँ ब्राह्मण लोग उनके शिष्य बनते थे. जनक के शिष्य ब्राह्मण लोग जाके शिष्य बनते थे उनके, क्योंकि ही वॉज विदे. तो यू नो जस्ट सोच कि फादर अपने, उसके फादर से उसने क्या किया था, लेकिन सी ऑल्सो डिफाइड हिम. उन्होंने कहा था ये शिव जी का धनुष कोई नहीं तोड़ना, कोई उठाना नहीं, तोड़ना तो बहुत दूर की बात है. तो हु लिफ्टेड इट, सी गोज लिफ्ट्स दैट धनुष, सी डिफाइड, सी आर्ग्यूज एंड आर्ग्यूज इन द सेंस ऑफ संवाद विद राम टू गो टू जंगल विद हिम. He was saying that तुम माताओं की सेवा करो, हम 14 साल में वापस आ जाएंगे, टेक्स्ट वर्क्स करते रहेंगे. नहीं, that time text was नहीं था. तो but you know the point is that she argued with him and her sasu ma was the judge and she declared that Sita is winner because राम ने अपनी माता जी को ये कहा था कि आप मेरे साथ नहीं चल सकती क्योंकि आप पति धर्म है.
आपको निभाना पड़ेगा। तो उसने कौशल्य ने कहा फिर अब तो पति धर्म इसका भी तो है, मतलब सी आर्ग्यू हमारा धर्म ये बनता है, सो सी डिफाइड ऑल फोर। ये भारत की परंपरा के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए भारत की परंपरा में जो हम जैसे संस्कृत की बात करते हैं, संस्कृत भाषा में हमारे हमको लगता है कि हमारा दिमाग ही कुछ और होता है जिस भाषा में हम लोग पढ़ते हैं, और ख़ास करके संस्कृत का जो ज्ञान है, एवरीबडी नोज इज परफेक्ट लैंग्वेज, यू मे नॉट अंडरस्टैंड इट, आई डोंट अंडरस्टैंड समटाइम्स, आई मेक मिस्टेक्स इन इट, सो आई फाइंड द संस्कृत एंड द संस्कृत सेंटर हैज एंड स्कूल नाउ हैज सो मच, एंड आई एम ग्लैड दैट इट हैज इंडिक स्टडीज, बिकॉज यू नो इट वॉज नॉट जस्ट अ संस्कृत इट, बिकॉज संस्कृत हैज 19 यूनिवर्सिटीज और मोर मे बी नाउ, एटलीस्ट 19 यूनिवर्सिटीज देर इज, दुनिया में किसी देश में किसी भी भाषा का कोई यूनिवर्सिटी नहीं। भारत की ये देखिए कितनी बड़ी जबरदस्त परंपरा है कि वी हैव ए 19 यूनिवर्सिटीज इन संस्कृत, देर मस्ट बी रीजन, दैट मीन्स नॉट जस्ट अ लैंग्वेज, बिकॉज एवरी अदर यूनिवर्सिटी हैज अ डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत, यू कैन लर्न द लैंग्वेज एनी वेयर, बट इट हैज इन सो डीप इन इट, बट आई अनफॉर्चुनेटली डोंट थिंक दैट वी हैव रियलाइज्ड इट, एंड आई फील दैट इफ जे एन यू टेक्स द लीड दे हैव सच एन अपॉर्चुनिटी, सच ए ग्रेट अपॉर्चुनिटी टू डिफाइन not just the field and not just the Sanskrit, the world. That is because there's so much depth of knowledge, and I feel for it, really feel very deeply. And so my expression, some of them, including the reservation thing that you're talking about, is because I come from a village. I come from a relatively simple family. My mother was totally illiterate. My father died before I was born. So, but I didn't realize that I don't have a father until I was 7 years old, because I lived in a joint family. What a great idea. Joint family, what a great idea. And some of you probably know this. This is my 8th generation living together in India. 8th generation. So we understand what is, what you may call as a Vasudhaiva Kutumbakam, because you live every day and this is such a great idea. But I think I wanted to briefly also talk about some of the things that I have mentioned here, how badly we ape the West, because it's so beautiful, so nice, but don't realize that what we are losing in the process. So I have some chapters here which is my thoughts about one of the ways I wrote was you use Kabaddi rule in football game. You can be very good Kabaddi player, but if you are playing the game of football, you have to follow that rule. But then that doesn't mean that you don't have your Kabaddi. You have to have that also. So there are so many aspects that I have been able to see in being outside. हम लोगों से बोलते हैं कि हमको भगवान ने दूर दृष्टि दी हुई है, not because मुझे बहुत बुद्धि है, but because I'm दूर रहते हैं. सीधी सी बात है, दूर रहते दूरदृष्टि तभी तो मिलती होगी, इसीलिए कहा होगा कि दूरदृष्टि होती है. दूरदृष्टि से आप चंद्रमा को देखते हैं तो बहुत सुंदर लगता है, कि दूरदृष्टि जो है वो होलिस्टिक, अब उसका पर्सपेक्टिव होता है, वी आर लुकिंग एट थिंग्स होलिस्टिकली, सारी चीज़ दिखाई पड़ती है, सुंदर भी दिखाई पड़ती है. बट आई एम वेरी ऑल्सो फॉर्चुनेट, व्हिच आई यूज टू फील वेरी बैड अबाउट, इज दैट आई एम फ्रॉम विलेज. आई स्टिल गो एवरी टाइम टू विलेज. आई नॉर्मली ट्रैवल 3-4 टाइम्स on average to United States, to India, and there is no time that except once I came to meet with Modi ji, and I didn't have time to go to the, I had to go to another conference. Every time I go, and I learned so much. Village system, you know, we are very, very unfortunate that Gandhi ji was assassinated, and I have something written about Gandhi ji in here, and the thing that here is the cover. Many times people say, don't judge a book by the cover. I think that please judge this book by the cover. Gandhiji is in here. Gandhiji wanted to have Gram Swaraj. And it is not political. I mean, it may be political in some way, even Bhagavad Gita is political in that sense, obviously. It is not political question. It is question of how you manage it. It is so, because the whence you want to control the world, you want to be centralized. Everything has to be centralized, because I said to this person says to that person says that. But if you do not want to control, you want to cooperate.
then you want everybody to be on their own. Girishji didn't mention, I since I took retirement from the university, I also set up a company. And my purpose was, it's like almost like Ram Raj. I had to demonstrate to myself, I don't know about anybody else, that I can be self-reliant. Because as long as we are asking for people to give us this and give us that, that's not India. Humko nahi lagta ki India ka tradition ye. India ke tradition mein Mahabharat mein jitne log lade kisi ko tanka nahi milti thi. Sab dharm ke liye lade. Jo guru log the wo guru khana khud khilate the bachcho. Wo ye nahi karte the ki tum fees humko do to fir hum itna ikattha karenge itni tankha lenge aisa kuch nahi. How did it all work? Ye mere dimag mein ghusta rehta hai. मैंने हमको पता लगा हमारे घर वालों ने मैं तो कुछ संस्कार हैं 8 पीढ़ी ऐसे तो नहीं चल रही होगी हमको पता लगा कि करीब 150 साल पहले हमारे घर वालों ने राम जानकी के नाम 62 बीघा ज़मीन दिया है हमारे गांव में क्योंकि जिससे कि वो अयोध्या से लोग आएँ और कुछ लोगों को ज्ञान दें गाँव में ज्ञान दें सो यू नो सम ऑफ इट कम्स फ्रॉम जैसे आपने कहा ना सीता माता का तो इतना बड़ा उपकार है मतलब इसको सीतायन बोलना चाहिए रामायण को सीतायन बोलना चाहिए माय ओपिनियन अभी सम पीपल डोंट एग्री विद मी बट आई थिंक उत्तरकांड इज ट्रू एंड उत्तरकांड इज कारण फॉर एवरी अदर कांड बिकॉज सी वेंट टू वाल्मीकि एंड सी टोल्ड द होल स्टोरी एंड दैट्स व्हाट इट इज रिटन इन एवरीवेयर एल्स बट अवधि इज स्टिल वेरी इंपॉर्टेंट इन माई ओपिनियन बिकॉज तुलसी बाबा स्टार्टेड राइटिंग रामचरित मानस वेन यू वॉज 75 ईयर ओल्ड मी मोस्ट ऑफ अस आर गॉन फ्रॉम दिस वर्ल्ड और That's definitely have retired. And we don't want to do anything like that. The point is, the moment you get so much information, collected experience, collected, listened, then you can synthesize ideas. And he did that. Tulsi Das did that. And Audhi Bhasa, I really recently wrote an article. And I find that, I'm a scientist, so I'll always try to have a control. I wanted to see that Audhi has influence throughout the world. But I needed to have a control, so I have Sanskrit as a control. If Audhi matches with European languages, but it doesn't have Sanskrit, that means that it's original. Otherwise, if it is Sanskrit, then maybe it came from Sanskrit. So, hamare yahan pe wo ek shabd hai near, angrezi mein. Aur wo Ramcharit Manas mein likha hua ki panchvati turtai nirai. Nirnar nire rakhiye aangan kuti chhuaye. अभी लोग बोलते हैं निकट भी बोलते हैं उससे भी मिला हुआ लेकिन वहां पे डायरेक्टली भाई नियर का नियर उससे और बड़ा इंटरेस्टिंग है एक शब्द है जो कि जल्दी से बहुत यहाँ पे लोग भी नहीं जानते एक शब्द है फर्च फर्च शब्द कहते हैं जब खाना बनाते हैं तो हमारे यहाँ पे जो हमारी भाभी या चाची कोई खाना बनाती हैं तो पहले बात स्नान करना पड़ता है वस्त्र पूरा चेंज करना पड़ता है और फिर जो खाना बनाएंगी मेरी माँ तब वो खाना क्योंकि वो देवताओं की पूजा करती हैं तो सी कैन नॉट ईट इफ उसमें से खाना किसी को दे भी दिया गया तो फर्च नहीं है मतलब द वर्ड इज फ्रेश फर्च का फ्रेश ये अवधि की महानता एक और शब्द बोलते हैं हमारे पास 2 दर्जन शब्द हमने ढूंढा हुआ है जलाने को क्या बोलते हैं हम लोग संस्कृत में प्रज्वलन करते हैं जलन प्रज्वलन हमारे यहाँ बोलते हैं आग बार दिया बर्न इसलिए कह रहा हूं कि हम अब इसको मैंने जोड़ा कहाँ से कल्चर से पहले तो अब मैं इसको यहाँ से अवधि से इसलिए जोड़ रहा हूँ कि मनु जो है जब मत्स्य पुराण में लिखा हुआ है कि भगवान विष्णु के अवतार ने उनको किसी बाढ़ से उठा के साउथ हम ये कह रहे हैं साउथ से ना तो उन्होंने कहा कि वहाँ से हटा के ऐसी जगह ले गए जहाँ बाढ़ नहीं थी तो अब इसलिए समुद्र में उफान आया रहा होगा और उसको वहाँ से कहते हैं बोट शिप में आए थे बोट में आए थे तो ऐसा नहीं था कि तालाब वाला में गए थे ये तूफान नहीं आया था सो एंड देन दैट सेम मनु इज वन हु इज सपोज टू बी हैव एस्टैब्लिश्ड द किंगडम इन अयोध्या एंड अक्षवाक उनके पुत्र थे तो मैं ये कहता हूँ कि हमारा कि जो ये कल्चरल कनेक्शन है सिर्फ साउथ से नॉर्थ में नहीं है बल्कि इटली तक है बड़ी ताजुब की बात है इटली तक है ये और इटली तक कैसे है और भी क्या उसका कि हमारा एक मित्र है वहाँ पे जेम पियात्रोस की अबो हम जानते हैं जब हम व्हेन आई वाज पोस्ट डॉक ही वाज आल्सो पोस्ट डॉक इन द सेम लैब ही इज अ प्रोफेसर ऑफ न्यूरोलॉजी यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन कभी कभी आता है एक बार आया वो भोजन हमारे यहाँ कर रहा था तो बोलता है कि यू नो
people in Italy, particularly southern Italy people, think that we came from India. और उसके उससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ थी, हमारी बेटी वहाँ मिलानो में पढ़ाती है, बकोनी यूनिवर्सिटी में. मैं भी गया था पिछले महीने ही वहाँ पे, वहाँ पे घूम रहा था, मैंने देखा एक बुक स्टोर का नाम है मंदोदरी बुक स्टोर. कभी जिंदगी में सुना ही नहीं था मंदोदरी, मंदोदरी बुक स्टोर. मंदादोरी लिखा है उसमें, बट इट्स वेरी क्लोज, मंदादोरी. अभी वो आपके कौन, एक त्रिवेदी जी, सुधांशी त्रिवेदी जी बोल रहे थे एक दिन, मैंने देखा उन्होंने ये कहा कि वहाँ पे एक रबीनो सिटी है, लोग नहीं जानते कि रावण की सिटी. तो मेरा कहने का मतलब है कि भारत की जो परंपरा है, ये जो भाषा की भी परंपरा है, कल्चर की परंपरा है, ये सारी दुनिया में गए. लास्ट पॉइंट अभी आज के लिए हिसाब में मैंने देखा हुआ है कि पॉपुलेशन जेनेटिक्स के हिसाब से ये कहा गया है कि लोग अफ्रीका में पैदा हुए इंसान, लेकिन पता नहीं किस कारण से वो हिंदुस्तान आ गए, और हिंदुस्तान आए तो कहाँ गए, साउथ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में नहीं आए. तो दैट ऑल्सो फिट. उसके बाद दिस इज 65,000 ईयर्स अगो, एंड 50,000 ईयर्स अगो अरब में गए वो, वहाँ से अरब में नहीं आए, वो सिर्फ रास्ता है जहाँ पे ईरान से होके आए थे, लेकिन अरब में वो 50,000 ईयर्स अगो, यूरोप में 40,000 ईयर्स अगो, चाइना 45,000 ईयर्स अगो. मतलब कोई जगह ऐसी बची नहीं जहाँ की यहीं से नहीं, 65,000 ईयर्स पहले आए, और 50,000 मतलब 15,000 साल. यहाँ तो हम लोग दो चार साल रहते तो आदत पड़ जाती, वहाँ की 15,000 साल वो भारत में रहे, भारत की मिट्टी उनके ऊपर सूट करती. इसलिए वो बच्चों की तरह बात करते हैं कि नहीं नहीं वहाँ से आप लोग आए, भिगरी जी बोल रहे थे ना, वो लोग सोचते हैं कि वो लोग आर्यन उधर से आए. और हमने देखा भी है, माइकल बिट्सल हमारे मित्र भी हैं वो हार्वर्ड के, और तो वो बताते रहते हैं, वो भाषा ही सबसे बड़ी बात है उसमें, वो भाषा का ही उपयोग करके बताते हैं कि वहाँ से यहाँ आए वो लोग, हम मतलब हम लोग वहाँ से आए हैं, क्योंकि वो क्या अपनी अपनी संस्कृत है इंडिक, वो बोलते प्रोटो इंडो यूरोपियन, प्रोटो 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 लगाते रहते हैं, अगर कुछ और पकड़ेंगे तो एक और प्रोटो लगा देंगे और बोलेंगे लेकिन आए वहीं से आप. जबकि संस्कृत भाषा एक ऐसी चीज है, संस्कृत भाषा में तो भी देववाणी वगैरह जो कहते हैं वो तो विषय हो सकता है कि हमारा कंट्रोवर्शियल हो, लेकिन ये निश्चित है कि संस्कृत भाषा इस संस्कृत ऐसा बनाई गई, गढ़ के बनाया गया हुआ है, और इसमें ज्ञान भरा हुआ, कूट कूट के भरा हुआ है, और इसलिए हम अपनी भाषा संस्कृत भाषा, भारत की जो परंपरा इतनी एंशियंट है. और ये सोचने वाली बात है कि अफ्रीका से लोग इंडिया ही क्यों आए, सीधे चले जाते यूरोप, इधर आने की क्या जरूरत थी. लेकिन इसलिए यहाँ के कि यहाँ की जो जियोग्राफी है, यहाँ की जो जियोलॉजी है, यहाँ पे इसमें एक चैप्टर लिखा हुआ है कि 48,000 प्लांट की स्पीसीज, 75,000 एनिमल की स्पीसीज इसी देश में. इस देश में वी हैव ओनली 2% ऑफ लैंड ऑफ द वर्ल्ड, वी हैव 8% ऑफ प्लांट्स स्पीसीज ऑफ द वर्ल्ड. मतलब ये डाइवर्सिटी हमको दिखाती है ना, और इसीलिए भारत में आपने देखा होगा, हो सकता है देयर इज सम पॉलिटिक्स अबाउट लैंग्वेज, ये लैंग्वेज हमारी है, वो लैंग्वेज हमारी है. आई लाइक टू हैव अवधी आल्सो टू बी लिस्टेड इन दैट 8th स्केड्यूल, बट उसको छोड़िए, लेकिन किसी ने कभी युद्ध नहीं हुआ है उधर. जो है उनकी सारी की स्क्रिप्ट एक ही है रशिया को छोड़ के, लेकिन सारे वर्ल्ड वार उधर ही हुए. तो ये दर्शाता है कि आप कितनी भी स्थिति में हों, बट जो आपकी जो परंपरा है, आपकी जो रीत रिवाज हैं, ये सारी दुनिया के लिए कल्याणकारी है. और आई थिंक आई हैव ट्राइड टू राइट व्हाट एवर आई रोट इन दिस, इंक्लूडिंग केमिस्ट्री ऑफ अंडरस्टैंडिंग. देर इज सो मच केमिस्ट्री, एंड लाइक आई सेड, देर इज ए समबडी हैज डन रिसर्च दैट द वे यू योर मदर टंग हैज इन्फ्लुएंस ऑन यू. दुनिया का बच्चा मम्मी बोलता है, जन्म का ही बिगड़ा हुआ. नहीं नहीं, हमारे यहाँ आज कल बोलता. हाँ ये सही कह रहे हैं, आज तो मम्मी बोलता है हमारे, लेकिन अम्मा बोलता है बो. हमारे यहाँ पे अम्मा बोलते हैं, और मैथिली में गिरीश जी क्या माँ बोलता है. ये संस्कृत वाले लोग हैं, हम लोग थोड़ा अवधि है, अम्बा से आया हुआ है ना अम्मा. लेकिन वो नेचुरल है उसका. मेरा कहने का मतलब है कि बच्चा नेचुरली बोलता है. बाय द वे तमिलनाडु वाले भी अम्मा ही बोलते हैं. और जो एक शब्द मैं नहीं बोला, अम्मा वाली बात आ रही, तो नानी जो हमारे यहाँ बोलते हैं ना, डच में एग्जैक्टली सेम मीनिंग, मदर्स मदर इज नानी. एंड आजकल के जमाने में उसको नानी बोलते हैं.
तो भारत की इतनी बड़ी हमारे, और सबसे बड़ी जो हमारी शक्ति है कि हमारे जो ये लोग हैं इतने यूथ 65% बिलो 35, कैन इमेजिन दिस, ये दुनिया मतलब, इसलिए नहीं, हमारे यहाँ की जो व्यवस्था थी चक्रवर्ती राजाओं की व्यवस्था थी, वो किसी के ऊपर राज नहीं करते थे, सिर्फ न्याय होती थी, न्याय होना है, अन्याय नहीं हो सकता है। भगवान राम ने बाली को कहा कि तुमने यहाँ पे अन्याय किया था, मैं चक्रवर्ती राजा दशरथ का पुत्र हूँ, इसलिए तुमको दंड देना मेरा कर्तव्य बनता है। तो हम लोग कभी किसी के ऊपर राज नहीं, मतलब हमारी एक व्यवस्था, हमारा कहने का मतलब है, यहाँ पे अपने यहाँ भी वहीं पे चक्रवर्ती राजा दशरथ थे तो वहीं पे निषाद राज भी राज करते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं, नो प्रॉब्लम, बिकॉज इट्स नॉट अ क्वेश्चन ऑफ ट्राइंग टू कंट्रोल यू, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ हाउ टू बी कोऑपरेट विद ईच अदर सो दैट वी कैन हैव अ सस्टेनेबल वर्ल्ड। एंड आजकल इसके ज़्यादा, इससे ज़्यादा कोई आवश्यकता नहीं है कि हमको वी हैव टू हैव अ सस्टेनेबल वर्ल्ड, अदरवाइज 80 ईयर्स बम्बई खत्म होने वाला है, बॉस्टन भी खत्म होने वाला है, निश्चित हो गया है। तो भारत की जो व्यवस्था है, गांव की व्यवस्था है, परिवार की व्यवस्था है, इफ वी कैन फाइंड अ वे टू टेल द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, फर्स्ट डू आवर सेल्फ देन डू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, आई थिंक संस्कृत को तो लोग मतलब सर पे लेके घूमेंगे। और 87 ट्रिलियन डॉलर की जो मैंने इंडस्ट्री बताई थी वो इस कारण बताई थी, जिस दिन आप तैयार हो जाएंगे संस्कृत से, जैसा अब कोई, हम तो आई एम सो लकी दैट आई हैव सो मेनी फ्रेंड्स, अदरवाइज आई विल हैव टू हायर अ कंसल्टेंट टू डू माई रिसर्च। आई एम नॉट गिविंग द डिटेल्स ऑफ दैट, बट आई एम लर्निंग साइंस फ्रॉम संस्कृत, एंड व्हेन आई वाज टीचिंग, वी वर टीचिंग दैट कोर्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन संस्कृत, इट वॉज नॉट इन इंडिया, इट वॉज साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन संस्कृत। और बच्चों को हम ले आके स्कूल ऑफ लाइफ साइंस एक्सपेरिमेंट भी करवाए थे, दे हैड नेवर डन एक्सपेरिमेंट, इट्स नॉट, अभी ये लोग मेहनत कर रहे हैं, दे आर ट्राइंग टू गेट लैब्स, आवर साइंस प्रोफेसर्स कैन ओपन देयर डोर एंड एक्चुअली दे विल लर्न, दे विल नॉट टीच, दे विल लर्न। अभी हमारे एक, दिस वॉज वन असाइनमेंट फॉर माई स्टूडेंट दिस टाइम व्हेन आई स्टार्ट द कोर्स, कि व्हाई इज लाइफ, लाइफ साइंस मीन्स आयुर्वेद, बट व्हाई देयर इज नो आयुर्वेद इन लाइफ साइंस, लाइफ साइंस वाले कुछ वो तो दूर रहना चाहते हैं, प्रोजेक्ट केवल लेते हैं, बट द पॉइंट इज दैट लाइफ साइंस इज लाइफ साइंस, इट्स नॉट जस्ट द साइंस, बट यू नो आई एम इन द ग्रुप वेयर दे, इफ यू टॉक अबाउट एनीथिंग दे से वेल वी जस्ट ओनली टॉक अबाउट साइंस हियर, सो आई गेव देम अ गुड लेक्चर अबाउट दिस टाइम, यू नो यू आर लाइफ साइंस, लाइफ इज फुल ऑफ साइंसेस, एंड हाउ व्हाट द हेक यू नो ओनली यू नो मॉलिक्यूल। सो द पॉइंट इज आई फील वेरी स्ट्रांगली, आई फील दैट आई मीन माई बुक इज वेरी स्मॉल एफर्ट, like I said, I'm only in United States. I get to see and I get to interact and I get to see how people see us. When I brought the student teachers, I brought teachers for training. I do. He was there when involved in the teacher training. We have a teacher training program funded by Uberoy Foundation. We train teachers. It's a very smart thing to do, by the way. If we can do, we should find to interact with teachers or take teachers from here to there and there to here. Idea is not to that much to learn something Western, but exchange. And teachers, I found when teachers came, I had like maybe 12 or 13 teachers, and we had orientation in actually Sanskrit center. When they saw a teacher, it's like just a long lost relative mil gaya unko. Kyunki hamare anubhav ho jate na wahi, teachers ka student se karna hai. So I think that when we were having this teacher training, I came to India first time from with Western eye, because I needed to do justice to them, because they were coming and they were seeing India. I also wanted to see like that. And I find it's amazing. India is really, really amazing. Most people who have learned it, including Mark Twain, who said that India is mother of this, grandmother of that, and great-grandmother of everything. Stories, language, culture. I think we just need to realize. And I hope this book does a little bit in that effort. Thank you very much. मैं तो दो चार मिनट सुना, उसमें तो आपने जैसे कही हम तो वेद पढ़ते हैं,
और वेद में एक भी ऐसा मंत्र नहीं है जिसमें ये हो कि बाहर से हम आए हैं। लिंग्विस्टिक एविडेंस है, ये तो हमें मिलता है कि यहाँ से बाहर गए, लेकिन ये नहीं मिलता कि बाहर से कोई आया। तो अब एक साइंस का एक नया आरंभ हुआ है हमारा, जो जो ऐसा तो लगता है कि जो ओल्डेस्ट ट्रेडिशन है, जो हमारे पास जो एक एक लिटरेरी जो रिसोर्सेज हैं जिसमें जितने, उसमें कहीं ऐसा नहीं दिया है कि जो बाहर से आए। अच्छा, ऋषि जो थे वो इतने कम समझदार भी नहीं थे, जिनकी थियरी जो है या जिनके द्वारा जो कुछ भी हमें नॉलेज मिला है, वो नॉलेज बहुत सारी चीज़ों में साइंस के पैरेलल है। साइंस भी उससे कई बार इंस्पिरेशन लेता हुआ दिख रहा है, लेकिन कहीं तो एक जगह ऐसा उल्लेख होता कि हम बाहर से आए, या जो भी अफ्रीका से लेकर इतनी बड़ी जर्नी हुई तो वहाँ से कोई भी ऐसा मिलता हमें सूत्र जो पता चल जाता कि जो आए हैं। तो फिर डीएनए के मामले में कह रहे हैं कि जो एक अपने कश्मीर के प्रोफेसर थे वो भी कह रहे थे कि डीएनए जो है उसमें भी एक सर्टेन रीजन है जहाँ का डीएनए एक है। तो फिर जो दूसरे लोगों से डीएनए में क्यों चेंज आ रहा है, तो एक ये भी एविडेंस है जिसके थ्रू हम अचानक ये क्लेम कर देते हैं कि जो वहाँ से आया। तो इसमें ना बहुत सीरियसली देखना पड़ेगा बहुत कुछ। और हम तो एज ए ट्रेडिशनल पर्सन माने या हम अपने जो ट्रेडिशन को पढ़ते हैं, तो हमें किसी भी दृष्टि से किसी भी शास्त्र में, हाँ कुछ जैसे हमारा जैसे मैथमेटिक्स का जो ट्रेडिशन है जिसमें ज्योतिष का है जैसे बृहद संहिता इत्यादि, या एक्सचेंज तो दिखता है थॉट का, ये दिखता है। जैसे हम पिक शब्द जो है जैसे अपने जैमिनी सूत्र में भी और उसमें भी जो भाष्य है उसमें भी आता है कि पिक शब्द जो है वो भारत का नहीं है, वो एक्सचेंज हुआ है। तो वो एक्सचेंज नॉलेज के कॉन्टेक्स्ट में तो हो रहा है, लेकिन कहीं से आकर यहाँ बस गए ऐसा एविडेंस मिलता नहीं। इसीलिए आपसे इस पे एक विशेष रहेगा कि आप एक तरफ तो साइंटिफिक जो अपना है सोर्स है, और दूसरा जो है जो लिटरेरी एविडेंस है उसमें ऐसा क्यों नहीं है। वेद यदि कहीं से आया, सेंट्रल एशिया से आया या कहीं और से आया, या आर्य लोग बाहर से आए, तो कहीं तो वो एविडेंस छोड़ते अपना, तो ऐसा क्यों नहीं है, ये एक क्वेश्चन है। और अब तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आर्कियोलॉजी में भी बहुत चीज़ें रिवील हो रही है, और इससे तो लग रहा है कि बहुत कुछ इंडिजेनस जैसा है। तो मैं टेक्स्ट पढ़ा नहीं, लेकिन असली ईमानदारी से तो बात तब होगी जब टेक्स्ट पढ़े। लेकिन आपसे जितना सुना, टीवी पे आपसे सुनता ही रहता हूँ बहुत सारी चीज़ें, तो उस आधार पे मैं कह रहा हूँ कि आप ही इस पे प्रकाश डालेंगे कि ये ऐसा क्यों नहीं है जी। उसमें इसमें रामनाथ जी ये क्या है कि यू जस्ट लाइक यू गाइज आर एक्सपर्ट्स इन संस्कृत एंड यू नो एवरीथिंग डिटेल्स, साइंस इज ऑल्सो लाइक दैट, यू नो दे प्ले द गेम, यू कैन प्ले द गेम ओनली इफ यू नो व्हाट दे आर प्लेइंग द गेम। बट I don't think there is any more this question whether we came from Central Asia. There is no such thing. Only your valid question is Africa. Abhi there was a in UMass there was a University of Massachusetts Dartmouth there was a in after 9/11 happened there were all kind of seminars. We also used to hold seminars. I had a student from South India, Mubasir. His name was Mubasir. They also ran a seminar on Islam. He invited me. I went there. I was sitting in the back. And they were talking about how the
Prophet Muhammad was very much against Western people. And they had the whole discussion about it. You know, how the Western people were bad and how Prophet Muhammad said, because they want to listen to Prophet Muhammad and Western people were bad. So I, at the end of the seminar, I asked, how much did he know about geography? How Western was Western? For him, Western may have been like 5 miles. And you were calling Western. You know, in हमारे गांव हमको पच्छू ठाकुर बोलते हैं. हमारे गांव में हमारा हमारे परिवार को पश्चिम पच्छू मतलब गांव की भाषा में पश्चिम ठाकुर. That doesn't mean I'm Westernized ठाकुर. My family is not Westernized. For them, it's like, you know, I'm there. So जो अभी आप जो बोल रहे हैं geography, अभी बोलते हैं माली सुमाली. सुमालिया भी है, माली भी है, अफ्रीका में ही है. माली सुमाली दो रावण के ही नाना क्या कुछ लगते थे. नहीं, ये भी है कि जैसे अभी एक चल रहा है जो इंटरनेशनल लेवल पे कि इंडिया का कहाँ कहाँ कंट्रीब्यूशन है और इंडिया कहाँ अभी प्रेजेंट है, तो उसमें अफ्रीका का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जिसको कुश द्वीप कहते हैं ट्रेडिशन. देयर यू गो, कुश द्वीप. हाँ, तो सात सप्त द्वीपा बसुमती की जो हम बात करते हैं कि पृथ्वी सात द्वीप वाली है, तो वो द्वीप कौन कौन है, जो जम्बू द्वीप का एरिया क्या है. हाँ, हाँ, अभी हम कई रिसर्च करा रहे हैं इस पे कि उसमें अभी कौन कौन कंट्री आ रहे हैं, वो जो कुश द्वीप कौन है, प्लक्ष द्वीप कौन है, हिरण्य द्वीप कौन है, ऐसे सात द्वीप जी हैं. जी, और हमारे मित्र हैं नीलेश ओक, उन्होंने वाल्मीकि रामायण के हिसाब से बताया कि कहाँ तक पोल मतलब नॉर्थ पोल तक सुग्रीव बता रहे हैं कि यहाँ जाएंगे ये मिलेगा वहाँ जाएगा पूरे मिलेगा. ग्लोब को कवर करते हैं. हाँ, पूरे ग्लोब कवर करते हैं. तो व्हाट आई थिंक व्हाट आई वाज ट्राइंग टू से बिफोर यू केम इज दैट देयर इज अ ग्रेट नीड हैव दिस डायलॉग एंड इंटरेक्शन ऑफ रिसर्च, नॉट जस्ट यू नो बेस्ट टॉकिंग सेमिनार, बट एटलीस्ट यू शुड बी शुड आई शुड से बी शुड इनवाइट साइंटिस्ट एस्ट्रोनॉमर्स ऑल काइंड ऑफ पीपल टू जस्ट लिसन टू देम. एक मिनट और मैं लेना चाहता हूँ कि अभी एक विटजल का आप नाम लिया ना, माइकल विट्सर, अभी उसने एक पेपर लिखा है, समझ गए ना. और पेपर क्या लिखा है कि वेद की जो ऋषिका हैं वो एग्जिस्ट ही नहीं करती. मतलब वो ये प्रूफ करने में लगे हुए हैं कि वेद के जो ऋषि हैं या ऋषिका हैं, जिनका कि जिस ऋषिका का अभी मंत्र अवेलेबल है, हम पढ़ते पढ़ाते हैं, वो मिथ है, वो एग्जिस्ट नहीं करते. तो उनका मुझे जैसे लगता है कि क्योंकि उनके ट्रेडिशन में किसी भी फाउंडेशनल टेक्स्ट में स्त्री का कोई रोल ही नहीं है. स्त्री तो उनके यहाँ पुरुष के बाईं पसली से आई है, तो वो नॉन कॉन्शियस बीइंग है. वास्तविकता ये है, लेकिन यहाँ स्त्री का वेद जो कि दुनिया का अभी तक तो ऐसे ही है हेरिटेज टेक्स्ट के रूप में है, वहाँ वेद की रचयित्री स्त्रियाँ हैं. 27 ऋषिकाओं का पूरा लिस्ट है हमारे पास, उसके उनके मंत्र हैं. तो वो अब इसको ठीक करने में लगे हुए हैं कि ये मिथ है. बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर रामनाथ झा जी. आज प्रोफेसर बलराम सिंह जी की पुस्तक का ए डिफरेंट टेक का लोकार्पण हुआ. ये वस्तुतः प्रोफेसर बलराम सिंह जी के मन की बात है, क्योंकि इसमें इन्होंने समाज, संस्कृति, भाषा, राजनीति, इन सब विषयों पर कोई ऐसा विषय जो भी इनके मन में विषय आए, और एक प्रवासी के रूप में, क्योंकि जो गांव इन्होंने देखा था अब वो गांव नहीं है, वो परंपराएं अब नहीं रह गई, लेकिन मन में जो जिनको इन्होंने जिया था, देखा था, और उनको जो उसकी समझ थी, उसकी जो याद थी, उसी को लेकर के और अमेरिका में बैठ करके भारत बहुत आते रहते हैं, क्योंकि भारत इनके मन में बसता है, लेकिन रहते कर्म भूमि अमेरिका हो गई, जन्मभूमि भारत, और दोनों के बीच में है, इसलिए किससे अधिक प्रेम करें और किससे कम, तो सब मन की बातों को इन्होंने यहाँ पर उपस्थित किया है, और बहुत ही महत्वपूर्ण है, नए ढंग से सोचा है. जैसे अभी ये बात आ रही है कि दुनिया का इतिहास क्या है, पृथ्वी का इतिहास कितना पुराना है, तो पृथ्वी का इतिहास अभी 100 वर्ष पहले, 200 वर्ष पहले, 6000 वर्ष पुराना इतिहास वेस्ट के लोग, और वेस्ट भी ईस्ट वेस्ट कौन बनवाया, अमेरिका के एक राष्ट्रपति 1800 कुछ में
उन्होंने कहा कि ईस्ट वेस्ट बनाया जाए, तो लंदन के पास से एक रेखा खिंचवा दी और कहा ये ईस्ट रहेगा ये वेस्ट रहेगा। आखिर में ग्लोब को ईस्ट वेस्ट आप कैसे करेंगे? और जो दुनिया का सबसे पुराना टाइम को कैलकुलेट करने का गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में कल्प है, और जिस मनु की बात कर रहे हैं वह 14 मनु है, उनको मनवंतर कहा जाता है। विष्णु पुराण जिसको एडिट किया H.H. विल्सन ने, सबसे पहले पहली बार उन्होंने जो हार्वर्ड में संस्कृत का जो चेयर, ऑक्सफोर्ड में संस्कृत चेयर पहले चेयर उनको मिला था, वो बाय प्रोफेशन सर्जन थे, उन्होंने एडिट किया, कहा कि भारत के इतिहास को समझने का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत पुराण हो सकता है। पुराण को उन्होंने, विष्णु पुराण को एडिट किया और बड़ा एक लंबा प्रोजेक्ट बनाया, भारत बार बार आए, एक लंबी टीम बनाई, वो माइन्यूट इंडेक्सिंग कराना चाहते थे सारे पुराणों का, और बड़ा लंबा काम किया, योजनाएं थी। तो विष्णु पुराण का जो पहला उसके 6 अंश हैं, उस 6 अंश में पृथ्वी का इतिहास बताया गया, पृथ्वी का भूगोल बताया, पृथ्वी के नदियों का इतिहास बताया गया, पर्वतों का, वनस्पतियों का सारा। और उस इतिहास में वो कब था, स्वयंभू मनु थे पहले मन्वंतर, अभी हम वैवस्वत मन्वंतर में। हमने जो पृथ्वी के इतिहास का कैलकुलेशन किया था वो साइंटिस्ट वहीं पर धीरे धीरे पहुंच रहे हैं, जिसको हमने, अब ये बात उनके हिसाब से पहली शताब्दी की किताब है विष्णु पुराण की, तो उसमें उन्होंने सप्तद्वीपा, पहले सप्तद्वीपा वसुंधरा नहीं थी, एक द्वीपा, द्विद्वीपा, त्रिद्वीपा, सप्तद्वीपा वसुंधरा बहुत बाद में हुआ। तो पृथ्वी का लेयर, अब जिसको आप अफ्रीका कह रहे हैं, जिसको आप ऑस्ट्रेलिया कह रहे हैं, वही वो भारत के साथ जुड़ा हुआ। तो कहीं से अफ्रीका की खोज अंग्रेजों ने पुराणों के आधार पर किया, नील नदी उसी में उद्धृत होने के कारण अफ्रीका की खोज जो ब्रिटिश लोगों ने किया वो पुराणों के आधार पर किया। तो दुनिया का जो इतिहास है, नदियों का इतिहास है, यहाँ से कि लोग कहाँ कहाँ गए, भारत से लोग ज्ञान के प्रचार, प्रवासी अब हम हुए, जो डायस्पोरिक स्टडीज हो रही है, तो अभी हम लोग पढ़ने और व्यवसाय करने के लिए, पहले तो हम ज्ञान के लिए जाते थे, ज्ञान के प्रचार के लिए जाते थे। और आप जैसे इटली की बात कर रहे हैं, केल्ट्स लोग, गाथिक लोग अपने को इंडियन कहते, आप मैक्स मूलर की किताब व्हाट कैन इंडिया टीचर्स, वो लिखते हैं, विलियम जोन्स का रेफरेंस देते हैं कि विलियम जोन्स जब इंडिया आ रहे थे तो समुद्र से भारत दिखा, समुद्र से भारत दिख रहा था, तो वो उनको उद्धृत करते हुए कहे मैं अपने देश आ रहा। तब तो वो एक अधिकारी के रूप में आ रहे थे। तो पूरी दुनिया, ग्रीक लोग अपने को इंडिया इन ग्रीस, एक किताब है जो अपने को भारतीय कहते हैं। तो आप इस बात को जानने के लिए क्या स्रोत है, आप पहली शताब्दी से लेकर के पीछे 2000 वर्ष के पूर्व का यूरोप का इतिहास पढ़ लीजिए तो आपको पता चले, अभी नहीं, एक पहली शताब्दी से फर्स्ट एडी से पीछे 2000 वर्ष यूरोप का इतिहास पढ़िए तो आपको पूरी दुनिया में भारत नजर आए। अब मैक्स मूलर ने इसको, और को हम उद्धृत नहीं करना चाहते, मैक्स मूलर ने कहा कि दुनिया की जब हम कल्चर पढ़ते हैं, लैंग्वेज, लिटरेचर, फिलॉसफी, रिचुअल्स पढ़ते हैं, इतनी सिमिलरिटी है, इस सिमिलरिटी का कारण क्या है, मिसिंग लिंक क्या है? तो कहा जब आप वेद पढ़ेंगे, पुराण पढ़ेंगे, तो मिसिंग लिंक आपको पता चलेगा कि इटली में कैसे मिल रहा, आयरलैंड में कैसे ऐसे मिसिंग, तो मिसिंग लिंक पढ़ने के लिए, तो इसलिए। और दूसरा, यहाँ चारवाक हुई, चारवाकों ने कहा कि त्रयो वेदस्य कर्तारः भांड धूर्त निशाचरा, लेकिन ये कभी नहीं कहा कि ये जो वेद वाले विदेशी हैं, ये दूसरे देश से आए, गौतम बुद्ध है आदि जितने भी, इन रिचुअल्स का खंडन किया, कहा कि इससे अहिंसा इत्यादि, लेकिन कभी ये तो 19वीं शताब्दी में प्रश्न आया कि कौन कहाँ का है, ये भी पॉलिटिकल प्रश्न है।
और ये इसके पीछे एक राजनीति है, फिलासफी जो इसकी पॉलिटिक्स जो चल रहा है कि कौन श्रेष्ठतम है। तो अब हम उस अब आगे देखिएगा कि सब लोग कहेंगे मैं भारत का, जैसे कालिदास किस प्रदेश के हैं तो हम सब लोग प्रूफ करते हैं उत्तराखंड के हैं, कोई कहता है मध्य प्रदेश के हैं, कोई कहता है नेपाल के हैं, तो दुनिया कहेगी कि हम भी भारतीय हैं, हम भी भारतीय हैं, हम भी भारतीय हैं। ऐसे ग्रंथ छपे हुए हैं कि पूरे दुनिया में भारतीय संस्कृति का प्रसार कैसे हुआ। आप अमेरिका में रहते हैं, अमेरिका के ऐसे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस निकल रहे हैं जिससे भारत की एक दूसरा अपने संदर्भ महिलाओं के संदर्भ में जहां स्त्री न स्वतंत्र में रहती, वो संदर्भ वो स्त्री पुंग धर्म है। मनुस्मृति का जो चैप्टर है वो पुरुष धर्म बताए, पुरुष का कर्तव्य क्या है। तो पुरुष का कर्तव्य ये है कि उसकी बहन, उसकी माँ, उसकी पत्नी कभी यह फील ना करे कि उसको कोई देखने वाला नहीं, उसको कोई रक्षण करने वाला नहीं, उसको कोई। अब एक नाटक बताते हैं जो भास का नाटक है, वो दुनिया का सबसे पुराना नाटक उपलब्ध नाटकों में और किसी लैंग्वेज में नहीं, भारत का नाटक जो है स्वप्न वासव दत्तम। तो उसमें वासव दत्ता जब जाती है, क्योंकि वो साध्वी वेश में जाती है, राजा दूसरा विवाह किया है, तो जंगल में जाती है वहाँ सारे, तो हटाए जाते हैं तो लो उत्सरत उत्सरत हटो हटो हटो, तो कह रहे कि मैं भी हटाई जा रही हूँ। तो मंत्री कहता है कि अब कोई आपको जानता नहीं, पूर्वम त्वयाप्यभिमतम गतम एव मासित, तुम भी एसपीजी प्रोटेक्शन में जाती थी, पद्मावती जा रही है क्योंकि महारानी है, और अब बताइए एसपीजी प्रोटेक्शन में जाने को किसका मन नहीं करता। कौन बहन चाहती कि रात को 2 बजे वह स्टेशन पर उतरे, उसका फादर, उसका ब्रदर, उसका पति गाड़ी लेके खड़ा रहे, तो किसको बुरा लगेगा। हम यूरोपियन नहीं हैं कि 18 वर्ष की आयु पूरा करके अपनी माँ से ही गाड़ी खरीदे और पैसा दे, भारत में नहीं होता। यूरोप में अमेरिका का जो हायर एजुकेशन का जो सर्वे है, उस हायर एजुकेशन में वो बच्चे हायर एजुकेशन में नहीं जा पाते, बहुत नहीं जा पाते क्योंकि फीस बहुत होती है। तो वहाँ दिखाया गया कि कैसे बच्चे फीस लाते हैं, उसमें 2% केवल दिखाया हायर एजुकेशन में जिसमें फादर मदर फंडिंग करते हैं। इंडिया में 100% फंडिंग फादर मदर करते हैं, क्योंकि उसकी संस्कृति में है कि हम अपनी बहन, अपनी पत्नी, अपनी वाइफ को का केयर करें। ये पुरुष का धर्म है, ये पत्नी की स्वतंत्रता की बात नहीं है, या स्वतंत्रता स्वतंत्रता का मीनिंग भी डिफरेंट है। तो इस प्रकार से बहुत ही उत्तेजक विषयों को आपने उठाया और किया। ये हमारी संस्कृति के ऐसे प्रश्न हैं, लैंग्वेज के प्रश्न, कैसे भाषा का इतिहास, दुनिया की भाषा का इतिहास, इन सारे विषयों को बड़े विस्तार से, बड़े बड़े सूक्ष्म प्रश्नों को, क्योंकि आप विज्ञान के होते हुए भी संस्कृत में इतनी रुचि, अपनी संस्कृति में इतनी रुचि, अपने गांव में आपने विद्यालय चलाया, शुरू किया, इन विषयों से सब परिचित हों। वेदांत कॉन्फ्रेंस चलाते हैं, वेब्स चलाते हैं, क्योंकि ये भारत की सभ्यता संस्कृति को हम लोग समझें, जाने। अभी हमें क्या है कि हम लोग जान नहीं रहे, हम अपने ग्रंथों को पढ़ नहीं रहे, न पढ़ने के कारण वो उसका मिस इंटरप्रिटेशन दुनिया के लोग करें। राजीव मल्होत्रा जी से मैंने पूछा, आप ये जो किताबें लिख रहे हैं, आपके किताबों का कोई वैल्यू नहीं होगा क्योंकि आप मेन स्ट्रीम हिस्टोरियन नहीं है, विश्वविद्यालय में जब रह करके आप काम करेंगे तब इसका कोई महत्व होगा, नहीं 10 किताब और लिख लीजिए, कौन पढ़ता है। क्योंकि पढ़ेगा तब कोई विद्यार्थी, हिस्ट्री का हो, पॉलिटिकल साइंस को, वो रीडिंग लिस्ट में किताबें भी नहीं जाती हैं, वही जाती हैं जो हम लोग। तो कहे मैं आपके हिस्टोरियन के लिए किताबें नहीं लिख रहा हूँ, तो हमने कहा किसके लिए लिख रहे हैं, कहा कि मैं उन भारतीयों को लिख रहा हूँ, विदेशी भारतीयों को, जिनके मन में ये और वो दुख रहता है कि मैं भारत का हूँ, यहाँ आके करोड़पति हो गया, अरबपति हो गया, मैं भारत की संस्कृति सभ्यता के लिए कुछ नहीं कर रहा हूँ। तो वहाँ जो विदेशी कर रहे होते हैं उनको डोनेशन दे देते हैं, जैसे
ऐसे, हम नाम नहीं लेना चाहते, ऐसे लोगों को हजारों हजारों हजार, दो हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार डॉलर पर ईयर मिल रहे थे। तो उन्होंने कहा, जब एक किताबें उन्होंने पढ़ी कि ये लोग भारत की सभ्यता संस्कृति के बारे में ये लिख रहे हैं, उनकी फंडिंग बंद हो गई और मेरा उद्देश्य सफल हो रहा है। क्योंकि जो विदेशी भारतीय विदेशी विद्वानों को ये सोच करके सभ्यता संस्कृति का उद्धार कर रहे हैं, उनको फंडिंग कर रहे थे, वो फंडिंग बंद हो गई। तो क्योंकि वो विदेशी लोग भारत श्रेष्ठ हो, भारत की ज्ञान परंपरा श्रेष्ठता को प्राप्त करें, ऐसा कोई इंटरप्रिटेशन नहीं करेंगे, इसके कारण हम लोगों को फिर से सजग होकर के अपनी किताबों को पढ़ना, समझना और इंटरप्रेट। उनके तीन तरीके होते हैं। एक, ग्रंथ को, किसी भी टेक्स्ट को एथेंटिसिटी पर क्वेश्चन करना। दूसरा थियरी होता है उसके ऑथरशिप पर क्वेश्चन करना। और तीसरा होता है कि उसके कंटेंट को क्वेश्चनेबल बनाना। और चौथा जो होता है, स्त्री के बारे में, हमारे अन्य वर्ग के बारे में ऐसे विचार प्रकट करना जिससे हम भारतीय ही सोचें यही हमारे ग्रंथों में लिखा है, हम इनसे दूर हो जाएं। लेकिन आपने एक ऐसा आंदोलन खड़ा किया है वेदांत के माध्यम से, अपने ग्रंथों के माध्यम से, कि हम पुनः अपनी परंपरा को, अपनी संस्कृति को, अपने ज्ञान परंपरा को जानने के लिए, हमारे पीछे अखलाक जी बैठे हुए हैं, हमारे चौबे जी बैठे हैं, ये सब लोग इसी श्रृंग, ये लोग भी वही काम कर रहे हैं, इस परंपरा के संरक्षण और संवर्धन और ठीक से रीइंटरप्रेट करने के लिए। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी के प्रति और प्रोफेसर बलराम सिंह जी के प्रति, क्योंकि ये ऐसे कार्य करते रहते और सब में उत्तेजना भरते रहते हैं जिससे हम उच्च चेतना में पहुंचे। उत्तेजना भरने का कारण है कि हम अपनी उच्च चेतना में पहुंचे। और हमारे संकाय प्रमुख प्रोफेसर सुधीर कुमार आर्य जी ने कृपा पूर्वक यहाँ उपस्थित हुए आपको प्रति, और आज के हमारे विशिष्ट अतिथि प्रोफेसर गिरीशनाथ झा जी, जिन्होंने ग्रंथ के बारे में विस्तार से हमें समझाया बताया, आपके प्रति वैज्ञानिक तकनीकी शब्दावली आयोग के अध्यक्ष, आपके प्रति हम कृतज्ञता व्यक्त करते हैं, इस ग्रंथ के प्रकाशक आदरणीय जैन जी, इनके भी प्रति, क्योंकि बहुत ही ऐसा पढ़ने योग्य और सरल भाषा में, कोई रेफरेंस नहीं, कोई टिप्पणी नहीं, कोई फुटनोट नहीं, ऐसी सरल भाषा में लिखी हुई किताब जिसको हर कोई पढ़ सकता है। प्रोफेसर रामनाथ झा जी आजकल इन्हीं विषयों में ये काम कर रहे हैं और बड़ा इनका गहन अध्ययन इस विषय में है, तो आपके भी प्रति हम कृतज्ञता व्यक्त करते हैं उद्बोधन के लिए। और जयंती जी जो हमारी ही अंग थी, अभी दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाती हैं, आज उपस्थित हुई हैं, आप सभी के प्रति, सबका मैं नाम नहीं जानता हूँ, आदरणीय मित्तल जी, डीके प्रिंट वर्ड, ये भी उपस्थित हैं, ये भी ग्रंथ के प्रकाशन से, क्योंकि भारत की ज्ञान परंपरा का रक्षण कैसे होगा, पढ़ करके, पाठनात पढ़ा करके, प्रचार करके और व्यवहार करके, रक्षिष्यामि, रक्षा करूँगा प्रयत्न पूर्वक इस भारत की सारस्वत निधि का। तो आप लिखते भी हैं, पढ़ते भी हैं, प्रचार भी करते हैं और आप जीवन में व्यवहार भी करते हैं, अतः आपके प्रति बारंबार धन्यवाद, बहुत बहुत नमस्कार।